हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम अगेन। माय डियर स्टूडेंट्स, लास्ट 5 वीडियोस में मैंने डिस्कस किया था डिफरेंट फोनिक साउंड्स ऑफ वाउल्स, दैट इज ए ई आई ओ यू। आज हम बात करेंगे डिफरेंट फोनिक साउंड्स ऑफ लेटर वाई, बिकॉज वाई इज ए कॉन्सोनेंट बट इट ऑल्सो प्रोड्यूसेस द साउंड ऑफ वाउल्स। फॉर एग्जाम्पल, वाई प्रोड्यूसेस द साउंड ऑफ य, एज इन द वर्ड्स ईयर। ज्यादातर स्टूडेंट्स इसको ईयर बोलते हैं। ईयर का मतलब है कान। इसके साउंड है ईयर, ईयर। नेक्स्ट, यॉट। इसको भी मैंने अक्सर देखा है कि इसको यासेट या फिर यास बोलते हैं। नाउ दैट बट इट्स राइट प्रोनाउंसिएशन इज यॉट, यॉट, य, यू। एंड यंग, यंग। Y as E, short E sound प्रोड्यूस करता है, as in the words any, honey, lazy or busy. Y produces a sound as I, Y। अक्सर स्टूडेंट्स को Y बोलते हैं। इसमें हमारा H साइलेंट है तो इसका साउंड हुआ वाई, बाई, आई की साउंड, ट्राई और क्राई। नेक्स्ट, समटाइम्स वाई ऑल्सो प्रोड्यूसेस द साउंड ऑफ ई, लॉन्ग साउंड, एज इन द वर्ड्स की, की, गीजर। सो दैट्स इनफ फॉर द डे। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। सो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। Thank you.